बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एहसनहान और मेरे यूट्यूब चैनल एजुकेटर एहसनहान पे आपको खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे टाइप्स ऑफ कीबोर्ड, जिसमें हमने देखना है वायरलेस कीबोर्ड, पोर्टेबल कीबोर्ड, एर्गोनॉमिक कीबोर्ड, गेमिंग कीबोर्ड एंड वर्चुअल कीबोर्ड। हम देखेंगे कि ये एक दूसरे से किस तरह से डिफ्रेंशिएट करते हैं और इनमें क्या ऐसी खास बात होती है जिसकी वजह से इसको अलग से पहचाना जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको एक ओवरव्यू देना चाहता हूँ शॉर्ट सा, और फिर उसके बाद हम अपने मुतल्लिका टॉपिक की तरफ चलेंगे। तो आजकल हम जो कीबोर्ड चूज़ करते हैं वो कहलाता है QWERTY कीबोर्ड। इसकी खास बात यह है कि इसके ऊपर जो की का जो लेआउट बना होता है उसमें सबसे पहले जो 6 कीज़ लगी हुई होती हैं वो होती हैं QWERTY। तो इसी पैटर्न की वजह से इसको QWERTY लेआउट या QWERTY कीबोर्ड कहा जाता है। फिर इसमें एक इन्हांसमेंट आई, और वो क्या थी कि इसमें 12 फंक्शन कीज़ ऐड की गई हैं। उसके साथ 2 कंट्रोल कीज़ शामिल की गई हैं, ऑल्ट कीज़ शामिल की गई हैं, एरोस और कुछ एडिशनल टाइपिंग एरियाज में सिंबल्स लगाए गए हैं, और साथ ही न्यूमेरिक कीपैड शामिल किया गया है। तो आजकल हम अपने स्टैंडर्ड कंप्यूटर में जो कीबोर्ड यूज़ करते हैं उसके जो वर्जन या वेरिएशंस के वो इन्हांस कीबोर्ड ही है, क्योंकि उसमें हमें QWERTY स्टाइल में लेआउट मिलता है और साथ ही 12 फंक्शन कीज, कंट्रोल, आर्ट, एरोज और न्यूमेरिक कीबोर्ड ये सारा का सारा अवेलेबल होता है। तो आजकल जो नॉर्मल हम यूज़ करने वाले कंप्यूटर हैं उसमें इन्हांस कीबोर्ड ही इस्तेमाल हो रहा होता है। फिर आते हैं वायरलेस कीबोर्ड। अब वायरलेस कीबोर्ड को वायरलेस कीबोर्ड इस वजह से कहा जाता है कि इसमें वायर्स कनेक्टिविटी के लिए नहीं यूज़ होती, बल्कि इसमें हम इंफ्रारेड या रेडियो वेव्स के ज़रिए सिग्नल ट्रांसमिट करते हैं, और इसको कॉर्डलेस कीबोर्ड भी कहा जाता है वायरलेस कीबोर्ड को। अब अगर इंफ्रारेड के ज़रिए हम ट्रांसमिशन करें तो इसके ज़रिए हम 10 फीट तक लाइन ऑफ साइट में ट्रांसमिशन कर सकते हैं, और अगर हम रेडियो वेव्स के ज़रिए ट्रांसमिशन करें तो हम 100 फीट तक ट्रांसमिशन कर सकते हैं, और इसके लिए लाइन ऑफ साइट की भी ज़रूरत नहीं होती। इसमें मुख्तलिफ वेरिएशंस, फीचर्स एंड स्टाइल्स अवेलेबल हैं। अगला है पोर्टेबल कीबोर्ड, जो कि स्पेशली डिज़ाइन किया गया है कि इसको हम अटैच या रिमूव भी कर सकते हैं, और ये हमारी हैंड हेल्ड कंप्यूटिंग डिवाइसेस के साथ इस्तेमाल होता है। इसकी अगर मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल दिखाऊं तो ये एक कीबोर्ड है, और इसके साथ हमारा सेल फोन या टैबलेट अटैच हो जाता है, और हम अपने सेल फोन या टैबलेट के ऊपर फिजिकली कीबोर्ड के ज़रिए हम अपनी टाइपिंग की फंक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं। इसी के एक और एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूँ कि पोर्टेबल कीबोर्ड को हम फोल्ड करके अपने साथ पॉकेट में या बैग में भी ले सकते हैं। एर्गोनॉमिक कीबोर्ड की बात की जाए तो ये स्पेशली डिज़ाइन किए गए उन लोगों के लिए जो ज़्यादा टाइम टाइपिंग में स्पेंड करते हैं, तो उनके साथ एक प्रॉब्लम होती है कि सम टाइम उनको रिस्ट इंजरीज या हैंड्स में उनको प्रॉब्लम होने लगती है। तो ये कंफर्टेबिलिटी, एफिशिएंसी और सेफ्टी को इम्प्रूव करने के लिए बनाया गया। इसमें मुख्तलिफ किस्म के डिज़ाइन है जो कि पर्सन टू पर्सन वेरी करते हैं कि वो किस तरह के डिज़ाइन के साथ फ्लेक्सिबल फील करता है। इसकी मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल शो करता हूँ। ये मुख्तलिफ किस्म के एर्गोनॉमिक कीबोर्ड आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं। किसी भी पर्सन को किसी भी तरह का कीबोर्ड पसंद हो तो वो अपनी ज़रूरत और आसानी के मुताबिक चूज़ कर सकता है। ये देखिए, इसमें टिल्ट बनाया गया है। यहाँ पे ये सॉफ्ट एरिया है जो आपके रिस्ट को सपोर्ट करता है। ये मुख्तलिफ किस्म के डिज़ाइन अवेलेबल हैं, जो शख्स जिस तरह के डिज़ाइन के साथ कंफर्टेबल हो उसको इस्तेमाल कर सकता है। गेमिंग कीबोर्ड एक स्पेशल कीबोर्ड डिज़ाइन किया गया उन लोगों के लिए जो कंप्यूटर पर गेम्स प्ले करते हैं, और इसमें जो कीज़ होती हैं वो प्रोग्रामेबल भी होती हैं, यानी कि हम कस्टमाइज की फंक्शंस भी अवेल कर सकते हैं इसमें। और इसमें एक लाइट का ऑप्शन शामिल किया गया है कि उसको ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए एक ऐसी ख़ास किस्म की लाइट यूज़ की गई है कीज़ के अंदर कि वो किसी भी लाइटनिंग कंडीशन में नज़र आती है। ये आपको मुख्तलिफ गेमिंग कीबोर्ड नज़र आ रहे हैं। इनमें मुख्तलिफ किस्म की वैरायटीज़ हैं, जो भी आप पसंद करें वो आप अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और इनमें एक ख़ास बात ये भी है कि ये ज़्यादा फ्लेक्सिबल होते हैं कि जब गेम खेलते हुए जब ज़्यादा जोश से कीबोर्ड
کو پریس کیا جاتا ہے تو اس میں اتنی کیپیبلٹی ہوتی ہے کہ ان کو سسٹین کر سکتا ہے۔ اینڈ فائنلی بات کرتے ہیں ورچوئل کی بورڈ۔ یہ ایک ایسا کی بورڈ ہے جو موسٹ ایڈوانس قسم کے فیچرز پرووائڈ کرتے ہیں کہ اس میں ہم فزیکلی کیز کو ٹچ کیے بغیر ٹائپنگ کر سکتے ہیں، اور اس کی ٹائپنگ کے لیے ہم مختلف قسم کے فائبر ڈیٹیکٹیبل سرفیس یوز کرتے ہیں یا وائرلیس ایریا، جدھر ہم فزیکلی کی کو پریس کرنے کے بجائے اس وائرلیس ایریا میں پریس کرتے ہیں جہاں سے یہ کیز کو ڈیٹیکٹ کر کے اسکرین پہ فنکشن پرفارم کرتا ہے۔ یہ ہماری اسمارٹ ڈیوائسز کے ساتھ یوز ہوتا ہے، جیسے کہ اسمارٹ فون، ٹیبلیٹس یا اور اس طرح کی ایسی ڈیوائسز جن کے ساتھ فزیکلی کی بورڈ کو اٹیچ کرنا اتنا کمفرٹیبل نہیں ہوتا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کے، یہ ایک اسکرین ہے۔ اگر ہم ٹچ اسکرین کو دیکھیں تو یہ بھی ایک ورچوئل کی بورڈ کی ہی شکل ہے کہ ہم گلاس کے اوپر ٹچ کرتے ہیں تو وہ اس کی کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے، اور یہ ایک سرفیس کے اوپر ورچوئلی کی بورڈ نظر آ رہا ہے، یا یہ ایک ڈیوائس ہے جو ایک لائٹ پروجیکٹ کرتی ہے اور اس لائٹ کے اوپر جب ہم پریس کرتے ہیں تو وہ کی ڈیٹیکٹ ہوتی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میری اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔